हाँ, ले आओ, खड़ी हो जा, ले आओ, खड़ी हो, खड़ी हो। फोटो खाना सीधी का दे मोड़ो सॉरी के क्या भैया? हाँ, हाँ, हाँ। मार ले चला देखो दो पीस कर लीजिए हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। सो फाइनली गाइस, सुबह 5:12 से लगाकर और अब बज चुके हैं रात के 9। सो गाइस, इस टाइम के बीच में मैंने बहुत सारी ब्लॉग क्लिप शूट की है। सो गाइस, आई रिक्वेस्ट कि आप पहले उन सारी की सारी ब्लॉग क्लिप को देखिए और उसके बाद में मैं आपसे मिलता हूँ। क्या बेटा? ए बेटा, क्या हुआ? ले आओ, खड़ी हो जा, ले आओ, खड़ी हो, खड़ी हो। क्या है? करुणा, ए करुणा। ओहो, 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 ओहो। ये काट दे मैंने को फोटो खाना सीधी का दे मोड़ो सॉरी के
बिंगे बहुत खाते को देना चाहिए क्यों हैं क्या भैया हाँ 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 चला करुणा को एक सुई लगाई इंजेक्शन, इसलिए रो रही है वो। बेटा ए करुणा बेटा, सुई लगाई डॉक्टर ने। बेटे बेटे ना बेटे बेटे नहीं आवे घूमने नहीं आवे बेटे बेटे नहीं आवे नंबर नहीं आवे कहीं ये ना मोटरसाइकिल बेटे ले ये फर्क पड़ जाएगा बस दो ये इसका लिंक ही ना हम्म ठीक है। देख वो सरिता पिता दो पीस कर लीजिए एक दो दवा ले ले हैं, दवा क्यों नहीं ले है बेटा, दवा क्यों नहीं ले। ये मीठा है nó có những trong này là cũng tình thoại
પોતી કટ કોણ કરે બોલ તો Dila. सो गाइज आई होप कि आपने सारी की सारी ब्लॉग क्लिप देख ली होगी और सारी की सारी ब्लॉग क्लिप समझ में भी आ गई होगी। सो अब ये ना बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, तो सोने से पहले थोड़ा बहुत मोबाइल चलाऊँगा और उसके बाद में सो जाऊँगा। सो आज का ब्लॉग वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब। सो गाइज आज का ब्लॉग वीडियो मैं यहीं एंड करता हूँ, मिलता हूँ एक नेक्स्ट ब्लॉग वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, तब तक के लिए बाय।